क्या आप भी खांस खांस कर परेशान हो गए हैं? बहुत दवाई खाने के बाद भी आपको इस समस्या का समाधान नहीं मिल पाया। वेलकम टू प्योर देसी नुस्खे चैनल, जहां आपको हर्बल ट्रीटमेंट टिप्स दी जाएगी। तो चलिए इस औषधि में डालने वाली सामग्री के बारे में बात करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें पहला 15 मिलीलीटर हनी यानी शहद लेना है। दूसरा 15 से 20 आलमंड्स यानी बादाम ले लेने हैं। तीसरा 15 से 20 दाने ब्लैक पेपर यानी सियाह मिर्च लेनी है। बादाम और सियाह मिर्च के दानों को एक साथ ग्राइंडर में डालकर या हाथ से कूट कर बारीक कर ले। फिर बारीक पाउडर को निकालकर इसमें शहद को अच्छे से मिक्स करे और इस औषधि को एक ग्लास के जार में रखे। औषधि तैयार है। आप 1 से 2 चम्मच एक बार में ले सकते हैं और ज्यादा अच्छे परिणामों के लिए सोने से पहले लेने की कोशिश करें। थैंक यू। प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल।